तो भाई लोग, कैसे हैं आप लोग। आज हम शुरू करने वाले हैं और एक नया गेम प्ले जो कि है ठीक है भाई। पबजी मोबाइल। इससे पहले मैं स्वागत करना चाहता हूँ मेरे दूसरे इस तरीका चैनल मतलब में जो कि है स्ट्रॉन्ग गेमिंग इंडिया, एंड ऑल्सो वेलकम टू स्ट्रॉन्ग फैमिली। अगर आप हाँ उतारो सब्सक्राइबर हो तो कोई बात नहीं, अगर नहीं हो तो कर लिया। जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लेना प्लीज़ यार, प्लीज़। बहुत मेहनत लगता है, ओ भाई बहुत। क्या करूँ। भाई सिखा दो ना कैसे करते हैं। तो भाई ये जो गेम प्ले है एक्चुअली ये रैंडम टीममेट के साथ, ओ तो पर अभी तो उन लोगों को बताया नहीं था 180 कि स्पीड पे जा रहा है। मैं ये गेम प्ले रिकॉर्ड कर रहा था। लास्ट में बता कोई नहीं दिया आया। था। तो हाँ भाई भाई कोई नहीं आया। मेरे एक टीममेट के क्या बात कर रहे हो। रिक्वेस्ट के लिए ये गेम प्ले अपलोड कर रहा हूँ जो कि है कैडी नंबर 4। सो लेट्स स्टार्ट। तो अरे यार अभी तो ये फर्स्ट फ्लोर में है क्योंकि अभी दिखाने लायक कुछ नहीं है, दिखाएंगे जब कुछ आएगा तो नॉर्मल स्पीड पे हम ला देंगे गेम को। तो हम लोग आगे है जो कि है चर्च पूल, माना जाता है कि सबसे खतरनाक सिटी पर बैड लक यह है कि कोई नहीं आया, क्या करूँ। वही तो बोल ओके, रहा हूँ। यहाँ पे मुझे लेवल 2 का बैग मिल गया। तो यहाँ पे एक बॉट भाई साहब आ गया था, उसको मार दिया। आगे मुझे 2 बंदा दिखा कि लड़ रहा है, पर रिकल कंट्रोल नहीं कर पा रहा था। कुछ प्रॉब्लम हो रहा था, मेरे सेटिंग्स के अंदर कुछ प्रॉब्लम था, इसलिए नहीं कर पा रहा था, मार नहीं पाए। तो मैंने सोचा आगे जाके उसके मार के आए। तभी मुझे दिखा कि लेफ़्ट से कोई बंदा फायर कर रहा है, तो मैं उसे पिक करने लग गया, देखने लग गया कि कहाँ है बंदा। तभी समझ में आया कि ये वेयर हाउस के अंदर है। तो फिर से सेम प्रॉब्लम, मार नहीं पाए। तो मैंने सोचा ऐसे डर डर के क्या खेलना है, चलो आगे जाते हैं। क्योंकि मेरा टीममेट सपोर्ट कर रहा था मुझे, तो मेरा टीममेट ने उसे मार दिया। जी प्लेयर जो कि है। चलो बहुत बढ़िया। मुझे लगा और भी बंदा हो सकता है, पर यहाँ पे तो नहीं था, तो मैंने इसलिए आगे गया मारने के लिए। तो मारने गया तभी मेरे टीममेट्स ने बताया कि पीछे से कोई आ रहा है। तो मैंने टीपीपी लिया और उसे फायर करने लग गया, दूसरे को भी मार दिया। पर अभी मेरे साथ क्या होने वाला है भाई, हेल्थ कैसे कम गया भाई, दोनों को तो मार दिया था, कैसे यार। बहुत सही। हो सकता है लैग होगा, पर फिर भी यार कैसे दोनों को मार दिया था यार। अरे क्या कर रहे हो। चलो बहुत बढ़िया। चेक कर लेते कुछ है कि नहीं। डीपी था, मैंने सोचा डीपी उठा लिया जाए, पर एमो नहीं था इसीलिए उठाया नहीं। नहीं चाहिए। तो मेरे भाई ने अभी एक 6x देने वाला है मुझे, हाँ क्योंकि मेरे पास कोई स्कोप नहीं था। चलो आगे देखते रहो। रेड डॉट तो भी नहीं है भाई। नहीं है भाई। 6x उठा लिया, एंड मैंने 6x को 3x में कन्वर्ट कर लिया। हाँ वही बता रहा क्योंकि शायद तुम लोगों को पता है 3x में कन्वर्ट करने के बाद रिकॉइल ज़्यादा कंट्रोल किया जा हूँ। सकता मुझे है। यहाँ पे 2 दिन तो मारा है। तो इस बॉट को शायद उस बंदे ने मारा थे, तो यहाँ से M4 उठा लिया। नंबर ये तो दिखाने लायक कुछ नहीं है, फिर भी गेम प्ले रिकॉर्ड किया था इसीलिए अपलोड कर रहा हूँ कि भाई ग्राउंड में 10 किल है पूरा गेम प्ले में। ठीक है रुको। चलो देखते हैं। तो मेरे भाई ने बताया कि यहाँ पे एनिमी है, जाके दिखा कि ये बॉट है। तो एक ही शॉट में किल भी हो गया। तो मेरे भाई को लगा कि ये नॉक था वो लोग बंदा, नॉक करके तो गया मैंने था। भी कुछ बोला नहीं उसे, ये बंदा नहीं था बॉट था। चलो बहुत बढ़िया। तो हम लोग एक कंटेनर से दूसरे कंटेनर में उछल उछल के जा रहे हैं बंदर के जैसे। नहीं भाई। तो भाई लोग, अब लोगों को बताना मिलेगा चाहता हूँ कि मिलेगा अपना मेरा चला देना। ये जो चैनल वही है ले।
कुछ ही दिन पहले स्टार्ट किया है। बस एक बार बता देना, काम हो जाएगा। अभी तक अरे ये भैया तो किसको मार रहा है? 3 या 4 वीडियो अपलोड किया हूँ। इसी में मेरा एक 100 नंबर प्रो प्लेयर मेंबर्स था, कंप्लीट हो मैंने चुका देखा है। उसका कपड़ा बहुत बहुत बढ़िया था। तो जो भी है मेरे सब्सक्राइब भाई। किया है बहुत बहुत थैंक यू एंड वेलकम टू स्ट्रॉन्ग फैमिली। अगर आप लोग खेलना चाहते हो हम लोगों के साथ तो वेरी वेरी वेलकम टू आवर कैन ठीक एंड ऑल्सो आवर टीम। एंड यहाँ पे मुझे M24 मिल गया है जो कि मेरा है यार। वन ऑफ माय फेवरेट कहाँ स्नाइपर्स। कहाँ कहाँ? एक्चुअली मेरा नहीं है, ये सबका फेवरेट है भाई। डैमेज इतना देता है तो फेवरेट तो होगा मुझे ही। एक्सटेंडेड मैग दे पाएगा? चलो बहुत बढ़िया, आगे जाते हैं क्योंकि मेरा एक भाई ने फ्लेयर छोड़े थे। इनको तो मैंने मारे, तो थोड़ी मारे। नहीं भाई, मेरे पास M24 है। तो मैं चेक कर रहा था कुछ है नहीं कि है, नहीं। हो गया? एक्चुअली मुझे एक्सटेंडेड मैग चाहिए था यार का, हाँ पर मिल नहीं रहा था। यहाँ पे MK14 था भाई। MK14 क्यों उठाऊँ, आ जाओ दो। मेरे पास M24 है। तो इस भाई आ ने जाओ। बोला कि 8x देगा मुझे और 6x मांग रहा था। मैंने 6x दे दिया उसे, 8x दो, बदले में वो 8x दो। 8x दिया। एक्चुअली ये एक्सचेंज ऑफर ही समझ लो। कार लेके आओ ना। पहले यूज़ करते थे, तो अभी पहले हमारा यूज़ कोई करते थे, अभी यूज़ काम नहीं धंधा करते। नहीं था। फिर से सेम प्रॉब्लम। क्या हो रहा है ये? भाई क्या होता है पता नहीं, यहाँ पे मेरा चल ही गेम नहीं प्ले पा रहा कुछ था। प्रॉब्लम होता है। नहीं, आप लोग भी देख लेना। ले लिया कोई कोई जगह होता है जहाँ पे स्पेसिफिक कोई जगह होता है जहाँ पे गेम प्ले थोड़ा रुक सा जाता है, लैग होता है। जैसे कि जो वाटर सिटी के पास स्क्वाड हाउस है, वहाँ से भाई आने चल के जा। बाद थोड़ा आगे आने सबको के लेके बाद जाना। जो हाँ, ब्रिज पड़ता है ना छोटा सा, ये नहीं आएगा तो वहाँ पे बात मेरा है। गेम प्ले हमेशा रुक जाता है। क्या होता है पता नहीं। चलो आगे देखते हैं क्या होता है। हाँ वही लेके चलो। हाँ डर्सिया ले लो। तो अभी 34 बंदे होता है ना। जिंदा है। एक्चुअली 30 प्लेयर्स अलाइव है। तो मेरे भाई ने यहाँ से घरसिया उठा जल्दी लिया जाओ। और मेरा तो किल देख ही रहा है भाई, 4 हो नहीं है? गया है। हाँ है तो वो तुम्हें दिखा रहा। हाँ हाँ, तो हम लोगों को दिखाई दे दिखा रहा था एक ड्रॉप, हम लोग आ गया है लूटने। यहाँ से मुझे ऑग मिलने वाला है जो कि बहुत बढ़िया गाना है। फायर रेटिंग्स बहुत हाई है। और ले लिया मैंने। तो मैंने ऑग उठा लिया। तो मेरे किसी भाई को 5.56 का एमओ चाहिए था, किसे चाहिए? मैंने दे भी दिया उसे। चलो भाई, अभी थोड़ा चलो घर टू घर पूछ कॉमेडी दिखने वाला है हम लोगों को। घर टू चलो घर बहुत पूछ मारते बढ़िया। हैं, चलो। तो हम लोग जा रहे थे पोचिंकी के लिए। तभी मैंने देखा कि पीछे और एक ड्रॉप गिर रहा है। तो मेरे भाई को नहीं, रुक बताया, नहीं। देखो आगे चलो क्या आगे चलो, होता कोचिंग है। की चलो, कोचिंग की चलो। भाई फिर से पीछे ड्रॉप गिरा है, वाटर सिटी के पास। थोड़ा पीछे हो। तो भाई ने हाँ। कार घुमाया, आगे घूम के आना चलता पड़ेगा। रहा। भाई उसे पता भी नहीं है कि भाई यहाँ से नहीं। कौन अरे सा यहाँ पे नहीं जा साइड पाओगे। है। बस ड्रॉप दिखा, हाँ। आगे चलता रहा। उसे लगा कि यहीं से कूद जाएगा, पानी से चला जाएगा क्या। भाई हम लोग कार से जा रहे हैं, थोड़ी कोई पानी वाला कार है। चलो देखते हैं क्या होता है। तो भाई ड्रॉप तो दिख रहा था, पर जो ड्राइवर था पता नहीं कौन उसे लाइसेंस दिया है। यहाँ पे हाँ, फिर भी मैंने मार्क करने की कोशिश किया भाई पर भाई वहाँ नहीं, पीछे हो पीछे नहीं पीछे पाए। ड्रॉप। और यहाँ पे फिर भी मार्क किया, उसे फिर भी नहीं दिखा। वो पीछे घूम के आया। अरे वो भाई आप भी अरे तो यहाँ पे दिख देखो। जाना चाहिए था, फिर भी देखो नहीं यार। दिखा उसे। अरे क्या और कर एक रहे हो, लुटेन छोड़ो। मार लिया, अभी जाके दिखा। ओए भाई शायद उसके कार में अरे, अरे। ब्रेक नहीं था। चलो स्नाइपर के साथ प्रेशर उठा लिया। तभी हम लोगों को लगा कोई पीछे से मार रहा है, तो मैंने कवर पकड़ लिया एक पेड़ का
तो देखा कोई नहीं है, कोई नहीं दिखा हाँ, भाई। तो हम लोग कार में चला गया, 2 जन को बोला कि यहाँ से कवर फायर दो, तो हम दोनों चले आगे। तो मैंने चलो बोला ठीक है। कार थोड़ा स्लो करने के देख लिए, ले स्लो करने के बाद मैं तो जंप कर गया, क्योंकि अगर वो बंदा उसे स्पॉट किया होगा तो उनका जो फोकस रहेगा ना वो कार पे ही रहेगा। तो मैंने ऊपर आया, ऊपर आने के बाद कुछ नहीं दिख पाया, यहाँ पे कोई नहीं था। हम लोग तो टोटली शॉक्ड हो गया भाई, कहाँ गया बंदा। बहुत घूमा, बहुत देखा, कोई पेड़ के पीछे भी नहीं था। हाँ हाँ तो हाँ। तभी मुझे लगा शायद वो बंदा क्या करूँ? आगे चला गया होगा। तो पर मैं एक नंबर तो आगे फायर नहीं गया, कर रहा, पर वो लोग था कहाँ यार? मैं फिर भी ऊपर देख रहा था। शायद हो सकता है ना, भाई वो लोग थे कौन कहाँ? बता सकता है भाई, हो भी सकता है। हम लोग 2 देखे थे, हम लोगों को 4 भी हो सकता है। मैंने थोड़ा बूस्ट किया, आगे चलने लगा। तो हम लोग सर्च कर रहे थे एक्चुअली, तभी मुझे दिखा वहाँ पे एक डर से है जो कि चलो, है रॉयल चलो, पास चलो। का। तो बंदा कार लेकर जरूर होना चाहिए। अगर भाई बंदा नहीं नहीं, रहेगा कार तो लेके वहाँ वो तक डर गया। से का कलर तो कुछ अलग ही वो होता है, देखो ना आगे वाले घर पे। ये तो सबको पता है। तो कंफर्म हो चुका था कि वहाँ पे कार बंदा लेकर मैं है। आगे जा रहा हूँ। मैंने मेरे भाइयों को बोल दिया कि भाई वहाँ पे बंदा हो सकता है, चलो। तो हम आगे जा रहा था, वो लोग पीछे पीछे आ रहा था, क्योंकि उन लोगों के पास कार था। और मेरा स्ट्रेटजी ये है कि अगर 3 लोग आगे जा रहा है तो एक राउंड कोई मारने के एक बाद को रुकना। पीछे रहना चाहिए, क्योंकि पता नहीं है भाई, तीनों नॉक हो सकता है। किसी एक का प्रे में किसी एक ने स्प्रे किया तो वो नॉक हो सकता है। तो हम यहाँ से कवर फायर देने वाले थे, तो एक को नॉक कर दिया केडी ने। तो और एक बंदा आ रहा था, पर वो जंप बहुत कर रहा था, उसका हेल्थ डाउन हो गया था, फिर भी वो मरा नहीं। तो मुझे पता था वो फिर से वापस आएगा, क्योंकि उसका टीममेट को बचाना है। बोला ना यहाँ तो आ गया उसका राम अच्छा नाम जोन भी सत्य आ हो गया, गया। लूट भी करना है हमें। चलो बहुत बढ़िया, दोनों को तो मार दिया। यहाँ से हेल्थ किट वगैरह मिल जाएगा, पर दिक्कत वाली बात यह था कि भाई मेरा हम तो लोगों को एक्सटेंडेड मैग नहीं मिल रहा था, हम लोगों को कार नहीं, 92 है और मुझे भी 86 नहीं मिल रहा था। जिसको चाहिए ले लो। ये तो आ गया। अबे एक्सटेंडेड मैग नहीं है किसी ने, क्या नौटंकी है। तो भाई हमारा जो क्लैनमेट्स है उनको मिलाने चलो, वाला चलो। हूँ आप लोगों से। एक नया चलो चिकन डिनर वीडियो लाना है। आने वाला है, आ जो जाओ भाई। होगा हर एक प्लेयर का इंट्रोडक्शन एंड तो सबके पास इनफ कौन लूट सा है ना। प्लेयर कौन सा पोजीशन पे खेलेगा वो बता देंगे। अच्छा एक काम करना, ये वाटर सिटी वाला जो रोड है ना वहाँ से घुमा लेना, भाई सपोर्ट करते रहना ऐसे ही, इस साइड चलना। हम लोगों को हाँ आगे बढ़ना है। हाँ हाँ। हम लोग हाँ, सभी इसे चलो। मोबाइल प्लेयर है, कोई पीसी प्लेयर नहीं है, मोबाइल से यहाँ से खेलते हैं। बहुत सारे कवर मिलेगा हम लोगों को इस रूट पे। और मेरा ये जो कंट्रोल्स दिख रहा है ना, इसको बोलते हैं भाई 3 फिंगर। हाँ भाई अगर क्या आपको आ जाओ। प्रो नहीं आता है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप ये जो कंट्रोल्स है ये अपना सकते हो, क्योंकि भाई ये थोड़ा इजी है क्लॉ से। भाई मुझे तो बहुत बढ़िया लगता है, इसी से भाई मेरा 2 केडी का अच्छा यार का कॉम्पेंसेटर है जो किसी में? गेम प्ले है वही दिखा रहा हूँ। चलो देखो, दे पाओगे मुझे? अगर अच्छा लगा तो बता देना, सप्रेसर अगर दिया, नहीं कॉम्पेंसेटर लगा मांगा। तब भी बता देना यार, चलो ठीक है, ये भी काम भाई करिए। इम्प्रूव तो कर सकता हूँ ना। तो हम लोग यहाँ पे एक्सचेंज कर लिया हम लोगों का सामान जो होता है। तो मैंने किसी से एयर का कंपेंसेटर मांगा था, पर किसी ने दे दिया एयर का हाँ बोले सप्रेसर। सर सही है। बढ़िया है, चलो कोई बात नहीं। तो मैं ड्राइव कर रहा था, रुको। तो एक्चुअली मैं जो ढूंढ रहा था कि एनिमी कहाँ है, पर एनिमी तो दिखा नहीं। तो क्या करूँ, ड्राइविंग नहीं आता है भाई। अरे क्या किया? मेरे एक दोस्त ने ठीक है, नंबर ठीक है, 3 ठीक ने है, यहाँ पे जंप कर दिया था। मैंने सोचा यहीं पे रुक जाते, उसको आने दो, उसके बाद आगे चलेंगे। तो आगे जाके मुझे आ रहा हूँ। फ्लेयर गन मिला, फ्लेयर मिला? अबे फ्लेयर जो फ्लेयर कि मिला। बहुत ही शॉकिंग
क्योंकि भाई अभी 19 नहीं सॉरी चलो 15 बंदे जिंदा है भाई। पर जोन बहुत ही बड़ा था, इसलिए कोई दिक्कत वाली बात नहीं हुआ। हाँ हाँ, डराने के लिए कर अभी सकते तक तो मेरा 5 किल एनीवे हो मान लो। चुका था। तो आगे हमें और कार एक चेंज करो, लाल कार चेंज डार्सिया करो। दिखा, तो मैंने बोला कि भाई कार चेंज कर लो क्योंकि इसमें फ्यूल अरे फक, बहुत ही कम हो गया है। इसमें भी उतना ज़्यादा फ्यूल नहीं था कि पोचिंकी को एक बार रोटेट कर सके, तो इसलिए मैंने बोला था कि पोचिंकी पूरा कोचिंग रोटेट की कर एक लो। रोटेट मार लो। नहीं नहीं नहीं, छोड़ो, फिर सोचा कि भाई उतना उसका फ्यूल फ्यूल नहीं तो है। है नहीं, चलो आगे जाते हैं, देखते हैं क्या होता है। मैं दोनों साइड चेक कर रहा था कि हाँ, भाई एनिमी कहीं पे लेटा तो नहीं है। नहीं पता नहीं इधर भाई, में एनिमी होगा। क्या होता है कि कोई कोई बंदा तो ऐसा भी रहता है भाई, मैच स्टार्ट हुआ, एक गन उठाया, रोटेट 2 गन रोटेट। उठाया, फिर जाके सो गया। भाई ये तेरा बेड नहीं है कि जब कभी भी आए सो जाए। भाई ये गेमिंग के लिए ये है। भाई खेलो यार, क्यों सो के अपना टाइम बर्बाद कर रहे हो। भाई ऐसा नहीं है कि मैं कभी सोता नहीं हूँ, यहाँ पे सोता हूँ सिर्फ हीलिंग करने के लिए। और कभी कभी ऐसा भी टाइम आता है भाई आगे 4 बंदा है और मैं एक हूँ, तब तो क्या कुछ कर नहीं सकते ना। तो यहाँ पे एक्चुअली मेरा एक फ़ोन आ गया था, इसीलिए मेरा माइक बंद करना पड़ा। जो ओरिजिनल जो गेम का साउंड था, हम लोगों का जो बात हो रहा था, वो म्यूट कर दिया, सॉरी भाई इसलिए। तो मेरे एक दोस्त ने बोला कि वहाँ पे एनिमी है, मैंने चेक करके देखा कि बस वहाँ पे एक ड्रॉप गिरा हुआ था। तभी मेरे भाई ने बताया कि भाई वहाँ पे वो ड्रॉप ही मार्क कर रहा था। मैंने देखा कि यहाँ पे दोनों कार पे स्मोक उस हो रहा है, घर में एक है, एक छोटा वाला सैक जो है ना, उसके अंदर एक है। यानी जो कार था वो जल चुका था। तो मैंने बता दिया कि भाई यहाँ पे कोई हो सकता है, बस मेरा जो टीममेट था अलर्ट हो जाए, इसी सोच से मैंने बता दिया कि वहाँ पे एक बंदा है, कि वो लोग अलर्ट हो जाए। तो हम लोगों को तो कोई दिखा नहीं, तो हम लोग आगे जाने वाले थे, आगे ड्रॉप भी गिर रहा था। तो मैंने बताया भाई चलो आगे ड्रॉप भी है, एनिमी भी हो सकता है, चलो आगे चलते हैं, देखते हैं। अभी तक तो मेरा 5 किल हुआ है, और अभी हम लोगों को छोड़ के ओनली 8 जिंदा है। अब देखो क्या होने वाला है। तो हम लोग अभी, मेरे भाई ने कार लेके आ रहा है, एक्चुअली नहीं आया था, भाई ने आ गया लाल डार्सिया लेके। हम लोग आगे जाने वाले हैं। तो आगे दिख रहा था कि एक ड्रॉप गिरा हुआ है, तो मुझे लगा था कि यहाँ पे ये कार जला हुआ है, तो यहाँ पे कोई बंदा हो सकता है। तो मैंने चेक कर रहा था, तभी मेरे को दिखा कोई भाग के आगे जा रहा है। तो फायर भी किया, पर उसका कुछ हुआ नहीं। ऊपर से कार भी गया, फिर भी उसका कुछ नहीं हुआ। शायद कोई सुपर पावर होगा भाई, क्या पता। तो मेरे भाई ने आगे गया और 2 बंदे पीछे जंप कर दिया था, तो क्या करे, उसका तो राम नाम सत्य हो गया और मुझे और एक किल मिल गया। तो मैं देख रहा था कि उसका टीममेट भी हो सकता है इस साइड, फिर याद आया ये तो डायरेक्ट किल हुआ था, तो मैंने छोड़ दिया। आगे जाने वाले थे, आगे जा रहा था। तो ये जो जोन है, और अब भी 4 बंदा जिंदा है, तो हो भी सकता है कि 4v4, पर ऐसा था नहीं। 2-2 करके 2 स्क्वाड था, 2 डुओ था, 2 डुओ जिंदा था। तो अभी मेरे एक दोस्त को कोई मार देगा, तो आगे जाने वाले थे और उसे ख़त्म कर दिया। तो और भी अलर्ट हो गया, मेरा एक टीममेट मर गया है।
तो मुझे लगा वहाँ पे कोई है, पर दिखा नहीं, शायद वो लेटा हुआ था। तभी मेरे भाई ने बताया कि पत्थर के पीछे है, तो मार दिया उसे जाके। तो ये तो नॉक हुआ था, यानी इसका और एक मेंबर भी होगा जो कि यहीं पे होगा। तो मैंने चेक करने लगा, तो कोई दिखा नहीं, इसीलिए जाके लूट रहा था। ओ भाई, पीछे से कोई मार दिया, मेरा बहुत बहुत ज़्यादा डैमेज कर दिया था। मैंने हील किया तो तभी मैं आगे गया, क्योंकि अगर वहीं से ऊपर जाता तो बंदा भाई मुझे स्पॉट कर लिया था। और मेरा और एक भाई ने वहाँ पे गया तो उसे भी नॉक कर दिया, जो कि है कैडी, जिसके रिक्वेस्ट से ये गेम प्ले डाल रहा हूँ। तो मुझे दिख गया बंदा, मार दिया। भाई नाम क्या था, एयर स्ट्राइक बी, बहुत बढ़िया। तो मैंने मेरे टीममेट को रिवाइव कर चुका हूँ अभी। तो भाई और जो 2 बंदे थे, मुझे ये तो पता नहीं भाई वो लोग क्या सोच के गेम खेल रहा था। भाई अभी मैं जिस पोजीशन पे खड़ा हूँ शायद वो लोगों के सामने था मैं, पर वो लोग फायर नहीं किया, तो मुझे नॉक भी नहीं किया। हेडशॉट भी पड़ सकता था, पर वो लोग फायर ही नहीं किया। तो बहुत बढ़िया, चलो आगे देखते हैं क्या होता है। तो मैंने चेक किया, ड्रॉप के पास कोई नहीं था, तो मुझे कोई दिखा नहीं, ऐसे तो कोई दिखा नहीं। तो मैं आगे जा रहा था, सैग के पीछे भी देख लिया, कोई नहीं था, क्योंकि सैग का जो गेट था वो बंद था। हो भी सकता है, पर एज्यूम कर लिया कोई नहीं है। मैं तो जोन के लिए निकल रहा था, तभी मेरे भाई ने बताया कि वहाँ पे बंदा है। मैंने मारने लग गया। आगे वाला जो बंदा था ये तो बहुत कूद रहा था, तो पीछे वाला जो बंदा था क्या करूँ, मिल ही गया चिकन डिनर। तभी मैंने सोचा कि नेट करूँ, नहीं चलो एक डांस कर लेते हैं, विनर विनर चिकन डिनर। एंड थैंक यू भाई कैडी, जिसका रिक्वेस्ट से मैंने ये गेम प्ले अपलोड किया, जिसका किल तो ज़्यादा नहीं था, 3 ही था, और मेरा किल 10 हो गया था। तो गुड बाय गाइज।